अगर आपको सुबह उठने के बाद में लगातार छींकें आती हैं, नाक से पानी आता है, तो इसको साधारण कोल्ड ना समझे, ये एलर्जिक राइनाइटिस के लक्षण हो सकते हैं। एलर्जिक राइनाइटिस में जो आपको लक्षण दिखेंगे, लगातार छींक आना, नाक से पानी बहना, नाक बंद होने की समस्या होना, कई बार आंखों में खुजली होना और आंखों से पानी निकलने की समस्या हो सकती है। और ये लक्षण आपको तब होते हैं जब आप किसी एलर्जन के कांटेक्ट में आते हैं, जैसे पॉलन, डस्ट या फिर पेट्स के बालों के कांटेक्ट में जब आप आएंगे तो इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल सकते हैं। इनका बचाव करना कैसे होता है? बचाव करने के लिए घर के अंदर जो आपकी बेडशीट है, पर्दे हैं, उनको रेगुलरली धुलवाइए तथा धूप दिखवाइए। हफ्ते में कम से कम एक बार ये होना चाहिए। सोफों को वैक्यूम क्लीनर से साफ करवाइए। पेट्स को बिस्तर पर चढ़ने ना दें तथा जब धूल मिट्टी वाली जगह पे अगर आप जा रहे हैं तो मास्क का यूज कर सकते हैं।